भाई आज सुबह जैसे मैं सो के उठा ना, चारों ओर धुआं ही धुआं भाई। मतलब तकलीफ होती है भाई ये देख के, जब प्रकृति के साथ कोई छेड़छाड़ करता ना, मैं दिल से बोल रहा हूं, बहुत तकलीफ होती है। तुम्हारे चक्कर में ना आम लोग भी पिस जाएंगे, फिर बोलेंगे हे भगवान बचा ले बरसात में बचा ले, ये कर ले, ये यहाँ गिर रहा है वहां गिर रहा है, मेरा घर गिर गया। भाई उन जानवरों का घर नहीं होता है क्या? उनके घोंसले नहीं होते हैं क्या जंगलों में? उनका परिवार नहीं है, तुम्हारा ही परिवार है। सॉरी यार अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया तो माफ कर देना छोटा भाई समझ के। भाई वीडियो को शेयर करो, कुछ लोग तो सुधरे प्लीज। जय शंकर भगवान।